अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला ऑटो चैनल। आज हम दिखाएंगे आपको 70 सीसी के पिछले शाखों का रिपेयरिंग, मतलब कि वो छूं छूं की आवाज़ दे रहे हैं। जैसे ये देखें, आप आवाज़ सुन पा रहे हैं। ये छूं छूं की आवाज़ ये कैसे ठीक होगी, ये भी हम आपको करके दिखाएंगे इंशाल्लाह। नाम है तस्वीर नाम है। चलो मैं हड़ताल की हमायत करता हूँ, लेकिन रोज का कागज ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये इसके अंदर होता है पेपर। ये होता है, ये हो जाता है एक्सपायर, ये ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से ये फिर आवाज़ देने लग जाते हैं शाख चूँ चूँ की। हमारा मकसद है चूँ चूँ की आवाज़ का। ये एक्सपायर हो चुका है, ये ख़राब हो चुका है, ये अब हमने नया डालना है। तो बाई चांस अभी पेपर हमारे पास ख़त्म हुआ है, लेकिन अब हम क्या करेंगे, अभी हमने ये गता रखना है पेपर की जगह पे, और इंशाल्लाह ये जो फॉल्ट है छूं छूं की आवाज़ वाला, ये ख़त्म हो जाएगा। ये देखो,
कुछ लोग कहते हैं इसे तेल लगाना है स्प्रिंगों को, ये करना है वो करना है। तेल भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने ये पेपर चेंज करने हैं, इसके पेपर चेंज करके फिट करना है। तो इंशाल्लाह ये जो आपकी आवाज़ है चूँ चूँ की, ये बिल्कुल इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। ये देखें, बैठ गया अपनी जगह पे गद्दा। तो अभी हम इंशाल्लाह जोड़ के मुकम्मल करके आपको दिखाएंगे। इंशाल्लाह चूँ चूँ की आवाज़ ख़त्म करके दिखाएंगे। कोई आयल नहीं लगाया, कोई बात नहीं है, ये सब झूठ है। क्या देख रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं? ये देखें, अभी हमने कोई ऑयल नहीं लगाया, कोई बात नहीं है, ऐसे ही बस स्प्रिंग और पंप हर चीज़ ऐसे की ऐसे ही डाली, बस ये पेपर चेंज किए हैं और कुछ भी हमने नहीं किया। और इंशाल्लाह ये पेपरों की मदद से हम आपको चों चों की आवाज़ ख़त्म करके दिखाएंगे इंशाल्लाह। इसे हाथ छोड़ दो, सफाई पूरी करनी है आपने। शाख फिट करने लगे हैं और यह ख़ास तौर पे इन वाशलों का आपने ख्याल करना है जब मुकम्मल करने लगे, तो ये वाशलें होना बहुत ज़रूरी है।
आपको दिखाएंगे कि आपने पहले भी इसकी आवाज़ देखी थी और अभी आप देख लें। ये देखें, अभी कोई भी किसी किस्म की आवाज़ है इसके अंदर। कैमरा पीछे, ये देखा आपने कैसे हमने बिल्कुल फ्री, कोई खर्चा नहीं, कोई बोझ नहीं, बिल्कुल फ्री में आपका काम हो गया।